तो आज हमने बनाया फुल गेमिंग। इसमें लगा है i5 का 11 जनरेशन का प्रोसेसर है, मदरबोर्ड A520, एंट का लगा है V41 कैबिनेट 8 GB। ये देख सकते हो इसकी लुक क्या है, देखो अंदर की तरफ देखो। और इसमें ग्राफिक कार्ड लगा है RX 550 DDR5। आओ दिखाता हूँ तुम्हें, आओ। i5 11 जनरेशन CPU RX 550, रेडोन का ग्राफिक कार्ड DDR5 8 GB, और कूलर मास्टर की 550 वाट की पावर सप्लाई। ये देखो मदरबोर्ड आसूस का है X510, गेमिंग कीबोर्ड माउस है 8 GB वाले। और इसके साथ एक चीज तो रहेगी, मेन चीज मॉनिटर देखो 24 इंच IPS जेब्रोनिक। तो इस पूरे पीसी की कॉस्टिंग पड़ने वाली है 45,000। और इसमें हम इस टाइम विंडो इंस्टॉल कर रहे हैं, और करने के बाद भैया को OMS ऑफिस डाल के 2021 रेडी करके पैक करके देने वाले।